तो प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे ऐसा रेस करने पे ना सीटी टाइप का आवाज़ आ रहा है। चेक करेंगे प्रॉब्लम क्या है। बेल्ट में थोड़ा ग्रीस लगा के चेक करेंगे। बेल्ट उतार के रखा है, तो बेल्ट उतारने के बाद आवाज़ नहीं आ रहा, तो टेस्टनर या अल्टरनेटर का कुछ रहेगा प्रॉब्लम, देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे ना टेस्टनर में प्ले ज़्यादा लग रहा है, हो सकता है टेस्टनर का आवाज़ हो, तो चेंज करके चेक करना पड़ेगा मेरे को, तो पता चलेगा आगे। कंफर्म है कि इधर से इंजन से जो बेल्ट घुमाता है उसमें से या तो अल्टरनेटर या तो टेस्टनर या तो वाटर पम्प या तो कंप्रेसर, इसमें से कोई एक चीज़ का आवाज़ है। तो स्टेप बाय स्टेप चेक करना पड़ेगा, पहले इसको डाल के चेक करेंगे। तो आवाज़ अभी तो पार्ट है नहीं, तो बाद में देखते हैं।